أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کیسے ہیں سارے آل القرآن الحمدللہ وما توفیقی الا باللہ ہم پھر اس خوبصورت محفل کا حصہ بن گئے ہیں کسی کی ڈیتھ کی خبر جب سنتے ہیں تو بڑا دکھ ہوتا ہے اور اسپیشلی جب کبھی یہ سنا جائے کہ کسی کی ماں چل بسی ہے اور بچے ابھی چھوٹے ہیں یا بچیاں اکیلی رہ گئی ہیں تو دل پہ بڑا گراں گزرتا ہے. فوراً دل میں ایک احساس ہوتا ہے کہ اب یہ بچیاں کیا کریں گی, اب ان کی تربیت کون کرے گا, اب ان کا خیال کون رکھے گا, اب ان کی زندگی میں ایک خلا پیدا ہو جائے گی جو کبھی پر نہیں ہو سکے گی. لیکن امہات المومنین, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا اتنا بڑا تحفہ ہے تمام امت مسلمہ کے لیے اور ہمارے لیے کہ اگر ہمیں ان کی تعلیم شروع سے ہی دی جائے اور ہمیں پتہ ہو کہ ہماری ایک نہیں ہماری اتنی ساری مائیں ہیں, تو ہم میں سے کوئی بھی بیٹی جو اپنی ماں سے محروم ہو گئی اپنے آپ کو اکیلا نہیں سمجھے گی, کیونکہ تربیت کے سارے رنگ وہ ہمیں سکھا گئی ہیں. اللہ نے کیا احکام دیے ہیں وہ ہمیں اپنے طریقوں سے بتا گئی ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث کے ذریعے ہمیں وہ باتیں بھی سکھا گئی ہیں جو بہت پرسنل لیول پہ ہوتی ہیں, جو صرف ایک ماں اور بیٹی ہی کر سکتے. لیکن ہم ابھی تک اس سے بہت ڈپرائیو ہیں کہ ہم انہیں جانیں. زندگی کے اتنے حصے گزر جاتے ہیں, اتنے رنگ گزر جاتے ہیں, اتنی پڑھائی لکھائی ہم کرتے ہیں, لیکن جو اصل حقیقی علم ہے اس تک ہماری رسائی ہی نہیں ہے. اور جب تک یہ بات ہم اتنی کامن نہیں کر دیں گے کہ ہر بچے کو پتا ہو کہ میری ماں کون ہے, میری ماں کیا کرتی ہے, تب تک ہم کامیاب نیشن نہیں بن سکتے. ہمارے رول ماڈلز شروع سے ہی غلط بنتے رہے, ایکٹرز ہو گئے, ایکٹریسز ہو گئی, یا کوئی فیمس پرسنالٹی ہو گئی, لیکن جو رول ماڈلز ہونے چاہیے تھے کبھی کسی نے بتایا نہیں کہ یہ حقیقی رول ماڈلز ہیں جن کو اپنانے کی سخت ضرورت ہے. کیونکہ اس شدت سے مجھے اس بات کا احساس ہو رہا ہے کہ اگر میری ماؤں سے پہلی میری ملاقات ہوئی ہوتی, اگر میں ان کے بارے میں جانتی, تو میں ایک بہت بہتر انسان اور ایک بہت بہتر عورت ہوتی. ہمارے لیے فرض کے لیول پہ یہ کام آتا ہے کہ جو اس سیشن کا حصہ ہیں خود تو اپنے عمل میں ڈیفینیٹلی لے کر آئیں, لیکن اپنے ارد گرد والوں کی پہچان اپنی ماؤں سے کرائیں. کیونکہ جو علم ہمارے پاس آتا جائے گا وہ ہمارے پاس امانت بنتا جائے گا, اور امت مسلمہ ہونے کے ناطے, آخری امت کے ہونے کے ناطے ہمارے کندھوں پہ ذمہ داری ہے کہ اگر میں نے ایک لفظ بھی سیکھ لیا مجھے وہ آگے پہنچانا ہے. اور اگر ہماری بیٹیاں شروع سے اپنی ماؤں کو جانیں گی تو کیا آپ کو نہیں لگتا کہ یہ معاشرہ بہت بہتر ہو جائے گا؟ تب پردہ کرنا, اپنے آپ کو سمیٹ کے رکھنا, صبر و قناعت کرنا, شوہر کی, باپ کی, بھائی کی بات ماننا مشکل نہیں لگے گا. اور جو آج کے فساد اور فتنے, ان سے بچنے کا صرف ایک طریقہ ہے کہ اپنی اولاد کو سیرت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور امہات المومنین سے ملوانا مسٹ کر لیجیے. چھوٹے لیول پہ ہیں تو انٹروڈکشن کرانا شروع کر دیں, ہمارے سپر ہیروز ان کو بنا دیں. اور اگر بڑے لیول پہ ہیں, کسی کی بچی کی شادی میں مسئلہ ہے, زندگی کی میں مسئلہ ہے, کسی کی نیچر میں مسئلہ ہے, کوئی بیچارہ راستہ بھٹک گیا ہے, تو اس کو واپس بلائیے. کیا پتا کسی کے بلانے کی وجہ سے آپ کی بخشش ہو جائے. ہماری مائیں ہمیں اتنا کچھ دے گئیں کہ جتنا پڑھتے جاتے ہیں اتنی روح سرشار ہوتی ہے, لیکن خود احتسابی کے کٹہرے میں ہم کھڑے ہو جاتے ہیں کہ جتنا وہ کر کے گئے ہیں ہم تو ان میں سے 0.5% بھی نہیں کر رہے, بلکہ 0.1% بھی نہیں کر رہے. لیکن یہ احساس ہو جانا بھی غنیمت ہے. کم سے کم کوشش تو شروع ہو, کم سے کم
अगर जाहिरी इबादत की तरफ नहीं आ रहे, कम से कम दिल तो पाक साफ होना शुरू हो और कम से कम एक दूसरे के हम खैर ख्वाह तो बने। इसी दुआ के साथ कि अल्लाह सुभान व तआला हमें तौफीक देगा कि हम बेहतरीन तरीके से अपनी माओं के किरदार को अपनाएंगे, आज की नशिस्त का आगाज करते हैं। रब्बी इश्राहली सदरी व यसरली अमरी वाहलुल उक्दतम मिन लिसानी यफकहू कौली। रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी जिदनी इल्मा, रब्बी जिदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फक्कहनी फिद्दीन, अल्लाहुम्मा अल्हिमनी रुश्दी व आइज़नी मिन शर्री नफ्सी। अल्लाहुम्मा नफ़ाना बिमा अलमतना व अलिमना मा यनफ़ाउना व जिदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आली मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आली इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। रब्बी यसर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर आमीन या रब्बुल आलमीन। आज हम जानेंगे अपनी माँ उम्मुल मोमिनीन सईदा जवेरिया बिनते हारिस रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में। इतनी खूबसूरत इनकी पर्सनैलिटी है और जिस तरह हमने पढ़ा था हजरत जैनब बिनते जहाज रजी अल्लाह ताला अन्हा के बारे में कि वो देखने में भी बहुत खूबसूरत थी, तो आज हम पढ़ेंगे एक शहजादी के बारे में। हम सब बचपन से ही फेरी टेल्स देखते हैं, बड़े हमें फैसिनेट करते हैं, एक शहजादी थी, एक शहजादा था, फिर ये हुआ, और बचपन से ही बड़े हम ख्याल में रहते हैं। तो आज अपनी उस माँ के बारे में पढ़ेंगे जो हकीकतन एक शहजादी थी, एक सरदार की बेटी थी, जिनका ब्रॉट अप एक बहुत रॉयल फैमिली में, एक सरदार के घराने में हुआ था और जो देखने में बहुत खूबसूरत थी। हमारी माँ का पहले नाम था बर्रा, और कौन बताएगा कि बर्रा के माने क्या हैं और ये पहले किसका नाम था? अगर किसी को याद हो लास्ट सेशन में हमने डिस्कस किया था बिनते जहश का नाम था बर्रा। एक्सेलेंट एक्सेलेंट, अल्लाह ताला आप सबके इल्म में अमल में इजाफा करे। उनका नाम था बर्रा, और किसको कहा जाता था? जो अपने आप को पाक साफ समझे, जो समझे कि मैं गुनाहों से पाक हूँ और नेकियों में अफजल हूँ। क्या कोई इंसान जान सकता है कि वो गुनाहों से पाक हो चुका नेकियों में फर्स्ट है? हो सकता है कि हम इतनी कोशिश कर रहे हैं, अल्लाह ताला ने कबूल ही ना की हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस नाम को पसंद नहीं फरमाया था, और उन्होंने उम्हातुल मोमिनीन के आफ्टर मैरिजेस नाम चेंज कर दिए थे। जैसे हजरत ज़ैनब बिनते जाहश रजी अल्लाह ताला अन्हा का नाम क्या हो गया था? बर्रा से ज़ैनब। तो हमारी इस माँ जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का नाम भी था बर्रा, लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह के बाद इनका ये नाम चेंज कर दिया गया था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल था कि नामुनासिब और गलत नाम तब्दील फरमा कर मुनासिब और सही नाम तजवीज़ फरमा दिया करते थे, और ये कायदा कुलिया के तौर फरमाया करते थे कि तुम लोग कयामत के दिन अपनी माओं और बापों के नामों से पुकारे जाओगे, लिहाजा अच्छे नाम रखो। हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा का पहला नाम बर्रा था, और बर्रा के मानी है नेक औरत। जब इस नाम की किसी औरत से दरियाफ्त किया जाए कि तुम्हारा नाम क्या है, तो वह बताएगी मैं बर्रा हूँ, यानी मैं नेक हूँ। इससे अपनी तारीफ होती है, इससे ये नाम पसंदीदा नहीं था। या कोई पूछे कि तुम कहाँ से आए हो, तो वो कहे मैं बर्रा के पास से आया हूँ, यानी नेकी के पास से आया हूँ, तो कोई सेंस नहीं बनती ना। इसीलिए इस नाम को चेंज कर दिया गया। चुनाचे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनका नाम बर्रा से तब्दील फरमाकर जवेरिया रख दिया था। इस तरह हजरत ज़ैनब बिनते जाहश रजी अल्लाह ताला अन्हा, हजरत ज़ैनब बिनते अबू सलमा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नवासी, और हजरत मैमूना रजी अल्लाह ताला अन्हा का पहले नाम भी बर्रा था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नाम चेंज कर दिया करते थे, इसी तरह उनका नाम चेंज करके ज़ैनब, मैमूना और जवेरिया रख दिया गया था। जिससे हमें सीखने को क्या मिलता है कि अगर कोई नाम जिसका मतलब अच्छा नहीं है, पहले तो कोशिश करें, बेहतरीन तोहफा जो माँ बाप अपनी औलाद को दे सकते हैं वो खूबसूरत नाम है।
हमारी माँ का किसी का नाम रखें, उम्मातुल मोमिनीन का नाम रखें, सहाबियात का नाम रखें, और अगर कोई और नाम रखना चाहते हैं पहले तस्दीक कर लें कि इसका मतलब क्या है, क्योंकि नाम का असर होता है। और अगर किसी का नाम अच्छा नहीं है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है कि वो नाम चेंज कर दिया करते थे, चाहे वो शादी से पहले चेंज कर दें चाहे बाद में चेंज कर दें, इसमें कोई कबाहत नहीं है। तो अगर किसी का नाम अच्छा नहीं है तो क्या हम चेंज कर सकते हैं? जी हाँ, और नामों के मतलब की जरूर तस्दीक करें, ऐसे नाम ना रखें। हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद का नाम था हारिस बिन अबी जरार, ये कौम के सरदार थे। सरदार कौन होता है? जो पूरी एक नेशन का लीडर होता है, हुक्मरान था। तो हमारी ये माँ जो थी ये एक प्रिंसेस थी, ये एक शहजादी थी। इनकी सिलसिला नसब देखते हैं। जवेरिया बिन ते हारिस बिन अबी जरार बिन हबीब बिन आयस बिन मालिक बिन खुजैमा मुस्तलिक बिन साद बिन अमर बिन रबिया बिन हारिस बिन अमर मुजैकिया, ये इनका नसब है। ये कबीला खजाया के खानदान मुस्तलिक से थी, यानी ये कुरेशिया थी नहीं, लेकिन ये एक डिफरेंट बैकग्राउंड से थी। ये कबीला खजाया के खानदान मुस्तलिक से थी। सईदा जवेरिया को रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के वालिद हारिस बिन अबी जरार खानदाने बनु मुस्तलिक के नामवर सरदार थे, बहुत होल्ड था। और इनकी परवरिश कैसे हुई थी? एक शहजादी की तरह, नाजो नखरे वाली, अपने मुंह में सोने का निवाला लेके पैदा हुई। तो बचपन से ही आपको वो प्रिविलेजेस मिलते हैं जो आम लोगों को नहीं मिलते। बेहतरीन रहन सहन, बेहतरीन ग्रूमिंग, बेहतरीन एजुकेशन, बेहतरीन कपड़े, बेहतरीन आना जाना, एक आपको स्टेटस अल्लाह की तरफ से मिल जाता है, राइट? तो उस बंदे का मिजाज कैसा होगा? उसको उसकी रूटीन में लग्जरी है। एक बंदा ऐसा है जिसने हर ईद के ईद एक नया जोड़ा पहनना है, उसके लिए वो एक जोड़ा बड़ा कीमती होगा, ईद के ईद मिलेगा, वो एक्साइटमेंट होगी। एक बंदा है जिसको रोज ही एक नया जोड़ा मिल रहा है, क्या उसमें एक्साइटमेंट होगी? उस लेवल की नहीं होगी, उसके लिए ये आम बात है, हाँ मैंने जोड़ा पहन लिया, मुझे मिल गया, मुझे चीज मिल गया, इवन खाने की चीजें। एक बंदा है जो रोज ही चिकन खा रहा है, उसको जब मुर्गी मिलेगी उसको कोई डिफरेंट नहीं लगेगा। लेकिन एक बंदा जो बहुत अरसे बाद खा रहा है, जिसको कुछ सर्टेन डेज में उसको उसकी कीमत का पता होगा। तो हमारी ये माँ कह सकते हैं कि बॉर्न विद अ सिल्वर स्पून इन हर माउथ, ये शहजादी थी। इनके पास एक्स्ट्रा लेविश लाइफस्टाइल था। और इनकी पहले शादी, जो इनकी पहली शादी थी, वो अपने चचाजात मुसाफे बिन सफवान जी शोहर के से हुई थी। और ये जो थे ये जंग में मारे गए थे लेकिन ईमान ला चुके थे, यानी ये क्या थी? बेवा। कोई कहता है ना कि अमीरी और गरीबी और ये, किसी के अमीर होने से किसी के गरीब होने से आप उसके नसीब का डिटरमिन नहीं कर सकते। सब कुछ था, बाप सरदार था, बेहतरीन परवरिश हुई थी, खूबसूरत थी, लेकिन अल्लाह ने नसीब में लिखा था कि बेवा होना है। तो पहली शादी हुई, और पहली शादी हुई अपने चचाजात से जिनका नाम था मुसाफे बिन सफवान, लेकिन वो शहीद हो गए, वो ईमान ला चुके थे और शहीद हो गए, और ये क्या हो गई? बेवा। इसका क्या मतलब है? दौलत क्या इस बात की गारंटी है कि आपको जिंदगी में कोई दुख नहीं मिलेगा और आपको किसी अप एंड डाउन से नहीं गुजरना पड़ेगा? हमारी प्यारी बहनें बेटियां जिनके वसाइल थोड़े कम होते हैं, मैंने देखा है उनको बहुत शिकवे होते हैं अल्लाह से। मोस्टली देखा गया है कि हमें इस घर में पैदा क्यों कर दिया है, हमारे पास फलानी चीज नहीं है, हमें तो खाना भी एक सिलेक्टिव मिलता है, हमें तो कपड़े भी ऐसे मिलते हैं। हमेशा अल्लाह से खैर मांगा करें और अच्छे नसीब मांगा करें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि सबसे पहले जन्नत में दाखिल होने वाले मेरे उम्मत के कौन लोग होंगे? गरीब लोग। क्यों? क्योंकि कम हिसाब किताब देना पड़ेगा। जितनी ज्यादा चीजें होंगी उतना हिसाब किताब ज्यादा देना पड़ेगा। हमारी जिंदगी में अगर एक अल्लाह ने मुझे अच्छा ओहदा भी दे दिया, चले मैं कहती हूँ अल्लाह ने मुझे इस कुर्सी पे बिठा दी जिसकी मैं हकदार हूँ, ये अल्लाह का फजल और करम है खालिस्तान, तो मुझसे एक एक लफ्ज जो मेरे मुंह से निकल रहा है ना पकड़ी जाऊंगी। तुम बैठी थी, तुम ये बता रही थी, ये बात तो सही नहीं थी, और तुम बैठी थी ये बात बता रही थी, ये बात सही थी, लेकिन तुम खुद क्या अमल कर रही थी? जितनी बड़ी सीट है उतनी बड़ी जिम्मेदारियां हैं, उतना ज्यादा हिसाब किताब है। तो मेरी जितनी बच्चियां जिनके वसाइल कम है, हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा करो,
और अल्लाह से खैर मांगो, खात्मा बिल खैर मांगो, और सिर्फ एक बात जो हर वक्त मांगते रहो कि या अल्लाह हमसे राजी हो जाना। ये बहुत टेम्पररी दुनिया है, अल्लाह जाने मैं कल हूं नहीं हूं, आप में से कौन है नहीं है, हमने आगे चले जाना है, लेकिन वहां की जिंदगी खत्म नहीं होने वाली। अगर खुदा ना खास्ता वहां पे हम हिसाब किताब में या किसी चीज में पकड़े गए, अल्लाह ना करे, वहां की तो अनलिमिटेड अजाब होगा, इसी तरह अनलिमिटेड खुशियां होंगी। तो जब दिल को गिरा गुजर आओ, किसी की बात बहुत बुरी लग रही हो, जब मुश्किल में फंस जाओ, जब ऐसे रिश्तों को भी निभाना पड़े जो दिल नहीं कर रहा, तो क्यों निभा जाना है, क्यों सबर कर लेना है, क्योंकि ये टेम्परेरी दुनिया। और सुरखरू हमने किसकी आंखों में उन्हें, अल्लाह सुभान व तआला की आंखों में। तो बैक टू द टॉपिक, हमारी माँ जो थी वो बेवा हो गई। हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो थे, जब मदीना में आ गए तो उन्हें खबर मिली कि कबीला बनू मुस्तलिक के सरदार हारिस बिन अबी जरार, जो कौन थे, हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद, वो जो हैं वो मदीना मुनवरा पे हमला करने की तैयारी कर रहे हैं। और जो जो मेरे सीरत के साथी हैं वो जानते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहले हमला कभी नहीं किया, लेकिन जब मदीना उन्होंने कॉन्कर कर लिया उसके बाद जब पता चलता था कि कोई हमला करने वाला है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहले हमला कर देते थे, क्या दिखाने के लिए कि मुसलमान कमजोर नहीं है। जब उन्हें पता चला कि वो हमले की तैयारी कर रहे हैं, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तहकीक के अहवाल के लिए हजरत बुरैदा बिन हसीब असलमी रजी अल्लाह ताला अन्हो को भेजा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जब कोई खबर मिलती थी वो फौरन उसके अगेंस्ट एक्शन ही ले लेते थे, क्या करते थे, खबर की तस्दीक करते थे। और यकीन जाने जब तस्दीक करते हैं ना तो मामला कुछ और निकलता है। इसी तरह जब हमें बहुत सी ऐसी बातें पता चलती हैं जो नहीं पता चलनी चाहिए, पहली बात है अगर आप किसी को देख लेते हैं ना कोई किसी के बारे में गलत बात कर रहा है, अगर उससे कोई नुकसान नहीं पहुंच रहा तो वो दिल में दफन कर दीजिए, जरूरी नहीं है कि आप चार मिर्च मसाले लगा के अगले को बताएं। हाँ, अगर कोई नुकसान हो रहा है, कोई खतरे की बात है तो जरूर बताएं, लेकिन सिर्फ उतनी जितनी जरूरी है। तो पहले क्या करनी है, किसी भी खबर की तस्दीक, फिर रिएक्ट करना है। कई दफा रिएक्शन हो जाता है और बाद में पूरी जिंदगी बंदा पछता देता है, हाय अल्लाह बात तो ये थी नहीं, मुझे पता चली, मुझे गुस्सा आ गया, मैंने रिएक्ट कर दिया। लेकिन जब बात मुंह से निकल जाती है ऐसे ही है जैसे तीर कमान से निकल जाता है और फिर वो बात वापस नहीं हो सकती। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा तहकीक करते थे, तहकीक के लिए उन्होंने हजरत बुरैदा बिन हसीब असलमी रजी अल्लाह ताला अन्हो को भेजा। हजरत बुरैदा रजी अल्लाह ताला अन्हो ने हारिस बिन अबी जरार से बात करके वापस आके खबर की तस्दीक की, गए किसी और से नहीं पूछा, डायरेक्ट उनसे पूछा कि क्या आप हमला करना चाहते हैं, उन्होंने कहा यस। फिर उन्होंने आके आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कहा कि जी वो हमला करने वाले हैं। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम को तैयारी का हुक्म दिया। एक और बात क्या हमें पता चली कि ये सुन्नत है कि खबर कोई पता चले तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरह हम पहले तस्दीक करें, फिर उसके आगे हमने जो करना है वो हम करें। 2 शबान 5 हिजरी को इस्लामी फौज मदीना मुनव्वरा से मुरैसिया की तरफ रवाना हुई। इस्लामी फौज निकली एक मकाम मुरैसिया की तरफ। मुरैसिया बनू मुस्तलिक के एक कुएं का नाम है जो मदीना मुनव्वरा से 9 मंजिल पर वाकया है। इस्लामी लश्कर 20 अंसार और 10 महाजरीन पर मुश्तमिल था। कितने मुसलमान हैं, 20 अंसार और 10 महाजरीन, टोटल 30 लोग। माले गनीमत की लालच में मुनाफिकीन की भी एक अच्छी खासी तादाद लश्कर में शामिल हो गई जो इससे पहले कभी किसी गजवा में शरीक नहीं हुए थे। साथ कौन मिल गए, जिनको चीजें चाहिए थी, जिनको नाम चाहिए था, जिनको पॉपुलैरिटी चाहिए थी, और वो हो गए तो लश्कर एक बड़ा हो गया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदना जैद बिन हारिसा, हजरत जैद बिन हारिसा रजी अल्लाह ताला अन्हो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कौन थे, बोले बेटे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदना जैद बिन हारिसा को मदीना मुनवरा में अपना कायम मकाम मुकर्रर फरमाया, यानी उनको वहां पे छोड़ा और कहा कि अब मैं नहीं हूं, मेरे बाद जो डिसीजंस होंगे वो जैद लेगा। और अजवाजे मुतहरात में से सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा और सईदा उम्मे सलमा रजी अल्लाह ताला अन्हो को आपके साथ वो लेके गए।
आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब भी किसी गजवा में जाते थे तो क्या अकेले जाते थे? नहीं, वो अपनी किसी बीवी को लेके जाते थे। और कैसे डिसाइड करते थे कि किसको लेके जाना है? कुरानदाजी करते थे, जिसका नाम होता था उसको लेके जाते थे। हारिस बिन अबी जरार को जब ये इतला मिली कि इस्लामी लश्कर हमला आवर होने वाला है तो इस पर सख्त खौफ व हिरास तारी हो गया। ये अल्लाह ताला का खालिस्तन करम होता है कि जब खालिस नीयत के साथ अल्लाह की राह में निकला जाए तो दुश्मन कांपने लगता है, उस पर खौफ व हिरास। 30 आदमी आ रहे थे, मुनाफिक भी मिल गए, सोचे लश्कर 30 की तैयारी है। अगर सोचे आपके घर में खाने 30 लोग आ रहे हैं, आपने 30 की तैयारी की हुई है, आप रिलैक्स होंगे, लेकिन आपको एकदम पता चल जाए 60 हो गए तो क्या होगा? हाथ पांव फूल जाएंगे ना। इसी तरह दुश्मन को पता है कि 30 बंदे आ रहे हैं, लेकिन मुनाफिकीन भी शामिल हो गए जो कि मुनाफिकीन थे, लेकिन अल्लाह ताला ने कैसा गलबा कर दिया कि वो कांप गया, खौफ व हिरास में आ गया, इनकी जमीयत मुंतशिर होगी और उनके जो लोग थे वो डिस्पोज हो गए, टूट गए। वो हमेशा ही होता है मुश्किल वक्त में, क्या होता है, सारे तो साथ ही रहते, सिर्फ वो साथ रहेगा जो हकीकतन आपके साथ है, बाकी सब चले जाएंगे। अबू सलमा उमे सलमा की जब हमने सीरत पढ़ी, हमने क्या देखा? खानदान वाले आ गए, अलहदा कर दिया, मियाँ को अलहदा कर दिया, बीवी को अलहदा कर दिया, बच्चे को अलहदा कर दिया। जब सब अलहदा कर दिया उसके बाद दिल को सुकून मिल गया, उसके बाद जी थोड़े से बाद रवाना कर दिया, वो भी अकेले, लेकिन साथ तो किसी ने ना दिया। ये दुनिया का दस्तूर है, इसीलिए हकीकी रिश्तों को साथ रखें, दुनिया की परवाह ना करें। तो क्या हुआ, उनके सारी जो जमात थी वो टूट गई और वो खुद भी किसी तरफ भाग गया। अब वो खुद भी कैसे थे, वो भी भाग गए, उन्हें इतना डर लगा कि जमात भी चलेगी और खुद भी भाग गए। अब एक एरिया है उसको वो प्रोटेक्ट कर रहे थे, जहां के लोगों को, बनू मुस्तलिक को उन्होंने प्रोटेक्ट करना था, जो लड़ने के लिए निकले हैं, सरदार भी भाग गए, लोग भी भाग गए, पीछे कौन रह गया? बच्चे, औरतें, बूढ़े लोग। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एकदम कभी हमला नहीं करते थे। एक रिवायत के मुताबिक पता चलता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो को हुक्म दिया कि दुश्मनों से पुकार कर कहो, ला इलाहा इल्लल्लाह का इकरार कर लो, ऐसा करने से तुम्हारी जान और माल महफूज हो जाएंगे। लेकिन दुश्मन ने दावत इस्लाम कबूल करने के बजाय तीरों की बौछार कर दी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमेशा दुश्मन के पास जब भी जाते थे, जब भी कोई जंग होती थी तो हमेशा एक सफीर को भेजते थे जो कहते थे कि कलमे पे ईमान ले आओ, अगर ईमान ले आओगे यहीं पे जंग रोक दी जाएगी, किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं होगा। यहां भी वही हुआ, उन्होंने ईमान की दावत दी लेकिन वो ईमान नहीं लाए और उन्होंने तीरों की बौछार कर दी। जब मुसलमानों ने जबरदस्त हमला किया तो इनके पांव उखड़ गए और इन्हें शिकस्त हासिल हुई। दुश्मन के 10 आदमी मारे गए, 600 गिरफ्तार हुए। गनीमत में 2000 ऊंट और 5000 बकरियां हाथ आई। माले गनीमत कितना मिला? 2000 ऊंट और 5000 बकरियां। इस गजवे में भारी तादाद में मर्द, औरतें और बच्चे कैदी हाथ आए और हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा भी इन्हीं कैदियों में शामिल थे। प्रिंसेस थी, अटैक हुआ, वालिद भी भाग गए, सारे लोग भाग गए और आम लोगों को जैसे कैप्टिव कर लेते हैं, कैदी बना लेते हैं, इनको भी बना लिए गए और शहजादी को कैद कर लिया। किस लोगों के साथ? आम लोगों के साथ। हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन कैदियों को अपने सहाबा में तकसीम फरमा दिया। जब तक गुलामों के बारे में नहीं आए थे कवानीन और आयतें नाजिल नहीं हुई थी कि आजाद है, कोई गुलामी का कॉन्सेप्ट नहीं रहेगा, तब तक जितने भी लोग कैदी बन के आते थे उनको डिवाइड कर दिया जाता था और फिर उनका काम होता था कि वो या तो जो सहाबा हैं वो उनको अपने साथ रखें एज अ लोंडी या एज अ बीवी, उनकी मर्जी है, या उनसे घरों के काम कराएं या किसी भी तरह उनको यूज करें, क्योंकि गुलाम से तो आप कुछ भी करवा सकते हैं। जब उन्होंने तकसीम की आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, तो हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा तकसीम में हजरत साबित बिन कैस बिन शमास या इनके चचाजाद भाई के हिस्से में आई, लेकिन उन्होंने बांदी बनकर रहना पसंद नहीं किया। अब हमें अपनी माँ के बारे में एक बड़ा जबरदस्त पॉइंट मिलता है। शहजादी थी लेकिन अकल रखती थी, शऊर रखती थी। जंग हुई, कैदी बना लेगी, लेकिन उस वक्त भी उन्होंने हौसला नहीं हारा, डटी रही। शुजात और हक परस्ती का जज्बा जो था वो अपने अंदर रखा, किसी तरह के भी डिप्रेशन में भी नहीं आई,
किसी तरह के उसमें भी नहीं है कि कबायली तासुब का शिकार हो जाए, ना मायूसी उन पे गालिब हुई, ना किसी भी किस्म का उन पे अटैक हुआ, बल्कि उन्होंने सोचा अब मैं आ तो गई हूँ, अब मैं क्या करूं। तो उन्होंने हजरत साबित बिन कैस बिन शमास को कहा कि आप मुझसे कुछ कैश ले लें और आप मुझे आजाद कर लें, आप मुझे अपने साथ ना रखें। तो कहा जाता है कि हजरत साबित बिन कैस रजी अल्लाह ताला अन्हों ने हजरत जवेरिया से नौ ओकिया सोने पर किताबत का मामला कर दिया कि ठीक है आप मुझे नौ ओकिया सोना देंगी, लिख लिया, रिटर्न कर लिया, इसका मतलब है पढ़ी लिखी थी, तो मैं आपको आजाद कर दूंगा। लेकिन अब जब गुलाम आई, क्या उनके पास पैसे होंगे? नहीं थे ना, अकलमंद थी, मुझे आजाद कर दो मैं तुम्हें इतना कैश दूंगी। उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन उनके पास कैश तो नहीं था, लेकिन सईदा जवेरिया के पास इस वक्त सोना ना था। उन्होंने चाहा कि लोगों से चंदा मांग कर ये रकम अदा करे। हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई। प्रिंसेस हैं, हालात कहाँ से कहाँ ले आए, शहजादी थी, सोने का निवाला लेके पैदा हुई थी। शादी हुई, पहले शौहर जो थे वो शहीद कर दिए गए, बेवा हो गई, उसके बाद जंग हुई, उसके बाद कैद कर ली गई। कैद करके जिसके हिस्से में आई, उन्होंने कहा मैं तुम्हें कैश दूंगी, मुझे आजाद कर दो। उन्होंने कहा ठीक है, लेकिन कैश भी नहीं था। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुई और अर्ज गुजार हुई, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको मालूम है कि बिन बनी मुस्तलिक के सरदार हारिस बिन अबी जरार की बेटी हूँ, मेरी असीरी का हाल आपसे पोशीदा नहीं है, तकसीम में साबित बिन कैस रजी अल्लाह ताला अनहो के हिस्से में आई हूँ, इन्होंने मुझे मुकातबा बना लिया है, बदले किताबत में आपकी खिदमत में आयानत के लिए हाजिर हुई हूँ, यानी किसी तरह मेरी मदद कीजिए, मुझे कैश दे दीजिए, मैं सरदार की बेटी हूँ, मैं ऐसी जिंदगी बसर नहीं कर सकती, या मैं ऐसे नहीं रह सकती। इनके बोलने का तरीका बहुत जबरदस्त था, इनकी स्पीच बहुत अच्छी थी और बहुत अच्छे तरीके से, और देखिए कितनी हाजिर जहन थी कि जब गुलामी में आ गई, इन्होंने फौरन ये नहीं कहा अब मैं क्या करूं, हाय मुसीबतें आ गई, रोना पिटना, उन्होंने सोल्यूशन ढूंढा, अब इस बात का सोल्यूशन क्या होना चाहिए, सोल्यूशन ढूंढा, उस पे अमल किया, नेक्स्ट स्टेप क्या होना चाहिए। अच्छा, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अप्रोच करती हूँ, उन्हें कहती हूँ कि मैं सरदार की बेटी हूँ, मेरे लिए हेल्प करें मेरी, ठीक है, पहुंच गई। यहाँ पे मसला क्या खत्म होता है, कोई मुसीबत आती है, हम सबसे पहले क्या करते हैं, जोर जोर से रोना शुरू कर देते हैं। हमेशा याद रखिए, कोई मुसीबत आती है, सबसे पहले सोचें कि इसका हल क्या है, हल क्या है, और उसकी तरफ जुट जाएंगे कि हर प्रॉब्लम का एक सोल्यूशन जरूर होता है, ये नहीं हो सकता कि प्रॉब्लम है उसका कोई सोल्यूशन नहीं है, और फिर उस पे आप लोग लग जाएं। इब्ने हसाक रहमतुल्ला ने इस वाके को सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अनहा से रिवायत की है। अब हम अपनी माँ हजरत आयशा रजी अल्लाह ताला अनहा की जबानी सुन रहे हैं कि फिर आगे क्या हुआ। फरमाती हैं कि चूंकि जवेरिया शीरी अदा थी, यानी बहुत खूबसूरत थी, बहुत नरम बोलने वाली थी, मैंने उन्हें हजूर अनवर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होते देखा कि आप पर भी इनके हुस्न जमाल का वो असर होगा जो मुझ पर हुआ है, यानी इतनी खूबसूरत थी कि आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा ने देखा तो कहा वाओ, इतनी प्यारी और इतने खूबसूरत तरीके से बोलती थी कि दिल पे असर होता था। उन्होंने कहा मैं देखती हूँ कि क्या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे असर होगा। गर्ज वो हाजिर खिदमत हुई और अपना मुद्दा बयान किया, रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया क्या तुम्हें इससे बेहतर चीज की ख्वाहिश नहीं, क्या तुम इससे बेहतर नहीं चाहती कि मैं तुम्हारी कैश से मदद करूं, इससे बेहतर चीज अगर तुम चाहो तो मैं तुम्हें दूं। उन्होंने अर्ज किया वो क्या चीज है, आपने इरशाद फरमाया तुम्हारी तरफ से किताबत की वाजिबुल अदा रकम मैं अदा कर दूं और आजाद करके तुझे अपनी जोजियत में ले लूं। हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुझे मंजूर है। जब बंदा खुद सही होता है, खैर वाला होता है, अच्छे रास्ते पे होता है, अल्लाह ताला ने आम सरदार की बीवी से उम्मातुल मोमिनीन का दर्जा दे दिया। अब ऑफर दी गई थी लेकिन मर्जी किसकी थी, उनकी अपनी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इतनी शादियां की हैं, क्या किसी से भी जबरन शादी की है? आप मुश्किल में फंसी हुई औरत है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसके पास नहीं गए, वो उनके पास आई है कि मेरी मदद कर दें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बेशक रहमतुल आलमीन है, उन्होंने कहा मैं तुम्हारी ये चीज अदा कर देता हूं और मैं तुमसे शादी कर लेता, क्यों? प्रोटेक्शन मिलेगी।
तुम प्रोटेक्ट हो जाओगी, तुम्हें एक खास रुतबा मिलेगा। और हमारी माँ इतनी समझदार थी, उन्होंने मंजूर कर लिया। इमाम इब्ने कसीर रहमतुल्लाह की रिवायत है, एक मकाम पे ये भी आता है कि तुम इस्लाम कबूल कर लो और मैं तुमसे निकाह कर लूं, चुनाचे आजाद हो जाने के बाद, यानी जब उन्होंने रकम दे दी तो वो गुलाम से आजाद हो गई। होने के बाद हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने इस्लाम कबूल कर लिया और फिर आपसे उनका निकाह हुआ। कहने को बहुत बड़ी मुसीबत में फंस गई थी, लेकिन उस मुसीबत में कितनी बड़ी खैर थी ये बात हमें नहीं पता चलती। कई दफा आप इतनी मुश्किल हालात में फंस जाते हो और थोड़े साल बाद आप कहते हो कि नहीं, ये तो उस वक्त बहुत अच्छा हुआ था, अल्लाह ने मुझे उससे बहुत बेहतर काम लेना था। इसीलिए जिंदगी में जो अप्स एंड डाउन आते हैं वो हमें उस वक्त समझ नहीं आएंगे, लेकिन जिंदगी के लेटर में आपको इंशाल्लाह उसके बेहतर इफेक्ट्स नजर आएंगे। दूसरी रिवायत में आता है कि हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद हारिस रईस अरब थे। जब हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा गिरफ्तार हुई तो हारिस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए। वो भाग गए थे ना, तो गिरफ्तार हो गई तो वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए और कहा कि मेरी शान इससे बालातर है कि मेरी बेटी कनीज बनकर जिंदगी गुजारे, मैं अपने कबीले का सरदार हूँ, रईस अरब हूँ, आप इसे आजाद कर दें। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, क्या ये बेहतर ना होगा कि मैं इस मामले को खुद जवेरिया की मर्जी और इख्तियार पर छोड़ दूं। आज जो फेमिनिज्म के बड़े बड़े नारे लगाते हैं, हमारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने औरतों को जितनी इज्जत दी है ना, किसी ने नहीं दी। बाप आया, उन्होंने कहा आप इसको आजाद करें, उन्होंने कहा इसका फैसला वो खुद करेगी। ना बाप की राय उस पर थोपी गई, ना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ कहा, तो उन्होंने कहा इसका इख्तियार मैं उन पर छोड़ता हूँ। हारिस ने, जो हारिस कौन थे, उनके वालिद ने जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा से जाकर कहा, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मामला तेरी मर्जी पर छोड़ दिया है, लिहाजा हमें रुसवा ना करना। मेरी माँ पे कितना ज्यादा प्रेशर था, लेकिन मेरी माँ हक के साथ खड़ी हुई। हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब में फरमाया, मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहना पसंद करती। कैरेक्टर देखिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का। हजरत जैद बिन हारिसा मुंह बोले बेटे थे, गुलाम थे, उससे मुंह बोले बेटे बने, और जब उनके घर वाले भी उनको लेने आए वो नहीं गए। उन्होंने कहा नहीं, मैं तो बहुत अच्छे तरीके से आ रहा हूँ, मैंने नहीं जाना। और ये जब आई है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास, बाप लेने आया है, ऐशो इशरत वही वाली मिल सकती थी क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मर्तबा था, लेकिन रिच तो नहीं थे ना। बड़ी मुश्किलों से उनके एक सिलसिला चल रहा था, चाहते तो सब कुछ ले लेते, लेकिन उन्होंने कहा नहीं, मैं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास रहना पसंद करती हूँ। ये वो कैरेक्टर है जो आज हमें अपनाने की जरूरत है। सईदा जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान करती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आमद से 3 रात कबल मैंने ख्वाब देखा कि यसरब का चांद मदीना से आ रहा है और मेरी आगोश में आकर गिरा है। मैंने अपना ख्वाब जाहिर करना मुनासिब नहीं समझा, यहाँ तक कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए और हम लोग कैद कर लिए गए तो मुझे अपने ख्वाब के पूरा होने की उम्मीद बर आई, चुनाचे आपने मुझे आजाद फरमाकर अपनी अजवाजे मुतारात में शामिल कर दिया। निकाह के वक्त हमारी माँ की उम्र थी 20 साल। 20 साल में एक दफा बेवा हो चुकी थी। आज जो कहते हैं ना कि अर्ली मैरिजेस नहीं करनी चाहिए, बहुत ज्यादा पहले पढ़ा लिखा के इंडिपेंडेंट करेंगे और फिर करेंगे, हमारी तो कितनी अर्ली शादियां हुई थी कि एक शादी हुई थी और उससे वो बेवा भी हो चुकी थी। और एक रिवायत के मुताबिक इन्होंने 65 साल की उम्र में ये फौत हुई, एक रिवायत के मुताबिक 50 ईयर्स में ये फौत हुई। अब इनका मेहर क्या था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें आजाद फरमाया और इनकी आजादी ही को इनका मेहर करार दिया और बनू मुस्तलिक के कैदी रिहा कर दिए। इनकी आजादी के लिए जो पैसे दिए थे वही हक मेहर करार दिया और कुछ कैदियों को आजाद कर दिया। जब शहनशाह दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को अपने हरम में दाखिल फरमा लिया तो इनके वालिद हारिस बहुत से ऊंट लेकर मदीना रवाना हुए ताकि फिदिया देकर बेटी को छुड़ा लाए। इनमें से 2 ऊंट जो नहायत उम्दा और पसंदीदा थे उन्होंने अकीक की एक घाटी में छुपा दिए कि वापसी पे इनको ले लूंगा। मदीना मुनवरा पहुंचकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और वो ऊंट आपके सामने पेश किए और कहा, ए मोहम्मद, आपने मेरी बेटी को गिरफ्तार किया है, ये इसका फिदिया है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो ऊंट कहाँ है जो तुम घाटी में छुपा कर आए हो।
ये सुनकर उनके वालिद दंग रह गए और कहने लगे, ये बात तो सिर्फ मैं और मेरा रब जानता था। और उन्होंने कलमा पढ़ लिया और कहा, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह हो, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथ पे बैत कर लिया, क्योंकि इन ऊंटों का इल्म सिर्फ उनको और अल्लाह को था, और अल्लाह ने फरिश्तों के जरिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया। बेटियां पहले ही मान ला रही हैं, अबू सुफियान की बेटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, उनकी भी शादी हो गई थी और वो अपने वालिद से पहले ईमान ले आई थी। ये हमारी माँ भी अपने वालिद से पहले ईमान ले आई। क्या पता चलता है कि अगर हमारे इर्द गिर्द के माहौल ऐसे नहीं है या कोई हक पे नहीं है, तो क्या हम भी उसके राह पे चलना शुरू हो जाएंगे? हमने अपना रास्ता सीधा रखना है और कोशिश करनी है कि हमारा अमल ऐसा हो और किरदार ऐसा हो कि हमारे साथ वाले भी आहिस्ता आहिस्ता उस तरफ आ जाएं। उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा सदीका ताहिरा रजी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि जब शहनशाह दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सईदा जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को अपनी जोजियत में कबूल फरमा लिया, तो ये खबर सारे मदीना में गूंज गई। अब उनके पास कितने थे कैदी? बहुत से कैदी आए थे। पूरे मदीना को पता चला कि शादी हो गई है। सईदा जवेरिया की कौम और खानदान के सैकड़ों कैदी सहाबा रजी अल्लाह ताला अन्हों के घरों में मौजूद थे, जो गुलाम बनाकर तकसीम किए गए थे। निकाह की खबर फैलते ही सहाबा कराम ने तमाम कैदियों को इस एहतराम की पेशे नजर आजाद कर दिया कि अब तो ये लोग हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुराल वाले हो गए हैं, इन्हें हम गुलाम कैसे रख सकते हैं। और कहा जाता है कि ये वाहिद खातून है जिनकी बरकत से कई सौ घरानों ने इस्लाम कबूल। हम कहते हैं ना, हमारे घरों के माहौल सही नहीं है, हमारे खानदानों के माहौल सही नहीं है। औरत की बरकत और औरत के अमल करने का इतना असर होता है कि उससे कई हजार खानदान जो हैं वो फैजयाब हो जाते हैं, और जितने खानदानों तक उसकी रोशनी जाएगी या उसकी तरफ से बेहतरी होगी, उन तमाम का अजर वो साथ अपने लेके जाएगी। सईदा जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, मैंने तो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपने खानदान के कैदियों को रिहा करने की बात भी नहीं की थी कि मुसलमानों ने खुद ही मेरी कौम और खानदान वालों को आजाद कर दिया, जिसकी खुशकुन खबर मेरी चचाजाद बहन ने मुझे दी। ये खुशखबरी सुनकर मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रेफरेंस से, उनकी इज्जत से खानदान अदा हुए, आजाद हो गए। शुक्र किसका अदा किया? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तो नहीं, किसका किया? हमारी माओ को पहले से ही पता था कि हकीकतन सब कुछ करने वाला अल्लाह की जात है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। सईदा आयशा रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा से निकाह कर लेने से बनू मुस्तलिक के 100 घराने आजाद हुए। इनमें से कोई औरत ऐसी नहीं देखी जो हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा से बढ़कर अपनी कौम के लिए बरकत वाली साबित। कितनी बरकत थी हमारी इस माँ की। और एक बहुत बड़ा पॉइंट है हम सब के लिए, हम सब एक डिफरेंट सिचुएशंस में, एक डिफरेंट घरानों में रह रहे हैं, सबके प्रॉब्लम्स मुख्तलिफ है, और हर बंदे ने अपनी जंग लड़नी है। हमने क्या करना है? हमने साबित कदमी से अल्लाह की रस्सी को मजबूती से थामे रखना है। कोई क्या कर रहा है उसको देख के मुझे ना अपना कैरेक्टर खराब करना है, ना अपने दामन पे किसी दाग को लगने देना है। क्योंकि आजकल जो टीचिंग्स थ्रू मीडिया बताई जा रही हैं कि अगर खुदा ना खास्ता आपके साथ वाला आपका जो हमसफर है वो गलत कर रहा है, तो आप भी गलत करना शुरू कर दें। नहीं, एक मुसलमान को ये जेब नहीं देता, क्योंकि हमें क्लियरली पता है कि हम सब ने अपनी अपनी कब्रों में जाना है, तो हमने अपनी कब्र की तैयारी अच्छी सी करनी है। उम्मुल मोमिनीन सईदा आयशा सदीका रजी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि सईदा जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा खूबसूरत, बहुत हलावत और मलाहत वाली थी, यानी बहुत नरम मिजाज थी, बहुत अच्छा उनका बयान था, और ये चीजें उनमें ऐसी थी जो लोगों के दिलों में घर बना लेती। जबान को नरम रखिए, जबान को मीठा रखिए, अगले बंदे से ऐसे बात करिए, इज्जत दीजिए और इज्जत लीजिए। अगर जबान अच्छी नहीं होगी तो आप कभी सक्सीड नहीं कर सकेंगे। और हमेशा खुद आप सोचें कि अगर मुझसे कोई बदतमीजी से बात करे,
तो क्या वो मेरे दिल में जगह बना सकेगा? लेकिन अगर किसी से मेरा कोई वास्ता नहीं है लेकिन मुझे बहुत अच्छे तरीके से बुलाए तो मुझे हमेशा वो अच्छे तरीके से याद रहेगा। तो हमारी माँ भी ऐसी थी और हमें भी ऐसे बनना है। उमुल मोमिनीन सईदा जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा को इबादत से बहुत शगफ था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर तशरीफ लाते तो इन्हें इबादत में मशगूल पाते। एक रोज हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें सुबह के वक्त इबादत में मशगूल देखा, फिर दोपहर को जब देखा तो भी सईदा को इबादत की हालत में पाया। कहा जाता है फजर की नमाज पढ़ के जब वो गए तो वो इबादत कर रही थी, तस्बीहात कर रही थी। चार्ज के वक्त जब वापस आए तब भी वो वहीं बैठी थी और तस्बीहात कर रही थी, यानी कितना वो जिक्र करने वाली थी। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अभी तक आप तस्बीहात में मसरूफ हैं? सईदा ने अर्ज किया जी हाँ। आपने फरमाया मैं तुम्हें चंद कलमात ऐसे सिखा दूं जो वजन में इन तमाम तस्बीहात के बराबर हो जो तुमने अब तक पढ़ा है। फिर आपने फरमाया सुभानल्लाही व बिहम्दिही अदद खल्क़िही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमाती। ये हमारे सुबह के अज़कार में दुआ है और कहते हैं कि अगर आप ये तीन मर्तबा पढ़ लें तो आपको फजर से लेकर चाश तक की इबादत का सवाब हो जाता है। ये वो कलमात हैं जो ज़मान पे बहुत ही हल्के हैं लेकिन वजन में बहुत ही भारी हैं। एक बात याद रखिएगा कि तस्बीहात कितनी करनी चाहिए, तादाद कितनी होनी चाहिए। सिर्फ वो तस्बीहात वैलिड हैं जो हमें सुन्नत से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तादाद के साथ बता दी। बहुत से खत्म और तस्बीहात बताई जाती हैं लाखों की तादाद में लोग कह रहते हैं, उसका कोई सुन्नत से ताल्लुक नहीं है। और सुन्नत के अलावा किसी भी चीज को हम करेंगे तो वो किस चीज में ट्रांसफॉर्म हो जाएगी? बिद्दत है वो। अल्लाह का कलाम पाक है, खुला पढ़े जितनी मर्जी तक पढ़े लेकिन तादाद सिर्फ उतनी है जितनी सुन्नत से साबित है। हम सबको कोशिश करनी चाहिए कि हम इस दुआ को याद करें और सुबह और शाम तीन दफा लाजमी पढ़ें और हमारी माँ की ये बरकत देखें। हमारे लिए ये तोहफा छोड़ के गई है कि एंड तक अगर हम ये तीन दफा पढ़ लेंगे तो हमें फजर से लेके चाश तक की नमाज की इबादत का हमें सवाब मिल जाएगा। कितना जबरदस्त हमें तोहफा हमारी माँ देखी गई है और हमने कोशिश करनी है कि इंशाल्लाह इंशाल्लाह हम पढ़ें। बहुत से लोग पढ़ते भी होंगे लेकिन अब अपनी माँ को याद करके ये मेरी माँ का तोहफा है मेरे लिए तो इंशाल्लाह हम पढ़ेंगे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुम्मे के दिन सईदा के हाथ तशरीफ लाए तो वो रोजे से थी। चूंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक रोजा रखना पसंद नहीं फरमाते थे इसलिए आपने सईदा से पूछा कल भी रोजे से थी, यानी आपने थर्सडे को भी रोजा रखा था। उन्होंने अर्ज किया नहीं। फरमाया अच्छा तो क्या कल रोजा रखेंगी, यानी सैटरडे का रोजा रखेंगी? उन्होंने जवाब दिया नहीं। इरशाद फरमाया फिर तुम्हें रोजा इफ्तार कर लेना चाहिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पसंदीदा रोजे कौन से दो दिन को कहा है कि रखे जाएं वीक में? जुमेरात, पीर और जुमेरात। ठीक है, फ्राइडे को रोजा रखना नहीं चाहिए। ठीक है, और अगर रखना है तो थर्सडे फ्राइडे मिला दें या फ्राइडे और सैटरडे मिला दें। कोशिश करें दो रोजे इकट्ठे रखें और हर महीने की 13, 14, 15 तारीख को कोशिश करके रोजे रखें। एक मरतबा हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इनके यहाँ तशरीफ लाए और कहा खाने को कुछ है। अब शहजादी थी, अगर वालिद के साथ चल दी जाती तो ऐशो इशरत होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ रही, आखिरत की कामयाबी को पसंद किया। दुनियावी तौर पे जो लोग देख रहे होंगे उन्होंने क्या कहा होगा, अकलमंदाना फैसला है। देखो अभी तो खाने के लाले पड़ गए, इसके पास तो खाने को भी नहीं है। उन्होंने पसंद किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो कहा कुछ खाने को है। जवाब मिला मेरी कनीज ने सदके का गोश्त दिया था वो ही रखा है, यानी जो उनकी मेड थी उसको सदके का गोश्त मिला था वो रखा है, इसके सिवा खाने को कुछ नहीं है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो ही ले आओ क्योंकि सदका जिसको दिया गया है इसे पहुंच चुका। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी तमाम आल, उन पे सदका उनको नहीं दिया जा सकता। ठीक, अब सदके का गोश्त किसको मिला? उनकी कनीज को। इससे हमें एक बहुत बड़ा पॉइंट मिलता है कि उनकी कनीज को मिला तो वो उस कनीज के लिए सदके का गोश्त था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब आया तो वो तोहफा बन चुका था, तो वो खाया जा सकता था।
बहुत से लोग कहते हैं कि हम अपने किसी रिश्तेदार को सदका देते हैं, हमें पता है कि फलाने का घर सदके से चलता है या उनके घर सदके की चीजें पकती हैं, तो बहुत से लोग कहते हैं कि हम नहीं खाते। जब वो सदका जब उसको पहुंच गया, जिस बंदे को सदके की नीयत से दिया गया, वो उसके लिए सदका है, लेकिन आम लोगों के लिए वो आम खाना और आम दावत है, वो खाया जा सकता है। और ये भी हमें पता ना चलता अगर हमारी माँ जो थी इस वाक्य का जिक्र ना करती। उम्मुल मोमिनीन सईदा जवेरिया रजीला ताला अन्हा का इंतकाल रबीउल अव्वल 50 हिजरी में हुआ, और इसमें भी डिफरेंट रिवायात हैं, कोई सही कॉल नहीं है, लेकिन कहा जाता है कि आपके वसाल में के वक्त मरवान बिन हकम जो थे उन्होंने आपके नमाज जनाजा पढ़ाई, और जन्नतुल बकी में आपको दफन किया गया, और जब आपने वफात पाई उस वक्त आपकी उम्र 65 ईयर्स थी। ये थी हमारी माँ उम्मुल मोमिनीन हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा। कसरत से जिक्र करने वाली आलिमा फाजिला सरदार खातून जिसने खुद चूज किया कि मुझे आखिरत की कामयाबी चाहिए, और मेरी तमाम वो बहनें जिनकी या शादी ऐसे घर में हो गई है जो कि बहुत वेल टू डू नहीं है, लेकिन उनके मियाँ बहुत अच्छे हैं, दीनदार हैं, उनके लिए बहुत बड़ा लेसन है। अगर हमें आखिरत के लिए दुनिया में कुछ कॉम्प्रोमाइजेस करने पड़े तो ये कोई घाटे का सौदा बिल्कुल नहीं है। इनसे हमें 7 रिवायात हैं जो इनसे हमें मिलती हैं, और तमाम हदीस की किताबों में इसका जिक्र है। हमारी माँ कसरत से जिक्र करने वाली थी, अल्लाह को याद करने वाली थी। उम्मुल मोमिनीन हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा हुए खूब इनके भी वारे नयारे के थे इनकी किस्मत के रोशन सितारे, खुदा की मोहब्बत नबी की अतात रही जिंदगी भर इन्हीं के सहारे, नबी को भी महबूब थी ये बहुत ही नबी भी थे इनको दिलो जान से प्यारे, ताल्लुक था इनका बनी मुस्तलिक से हुए इनकी बरकत से आजाद सारे, नबी से दुआओं को सीखा इन्होंने इबादत से दिन रात इन्होंने सेवारे, हैं ये भी वो उम्मत की प्यारी सी अम्मी, हैं ये भी हमारी प्यारी सी अम्मी जिन्होंने हैं अफराद उम्मत निखारे, हदीसें भी मरवी हैं इनसे, हदीसें भी मरवी हैं इनसे अमातुल सहाबा सभी थे हिदायत के तारे। ये थी हमारी प्यारी उम्महातुल मोमिनीन हजरत जवेरिया रजी अल्लाह ताला अन्हा। अल्लाह सुबहानो ताला हमें हमारी माओ जैसा कर दे, हमारे अंदर सब्र कनात आ जाए, हमारी नजरें आखिरत पे लग जाएं, हम दुनियावी चीजों को छोड़ के आखिरत की तैयारी में इस कदर मशगूल हो जाएं कि दुनिया के चमकते दमकती चीजें हमें किसी तरह भी अल्लाह की याद से गाफिल ना कर सके, अल्लाह की राह से रोक ना सके। अल्लाह सुबहानो ताला से दुआ है कि अल्लाह सुबहानो ताला हम सबके वालिदैन को लंबी जिंदगी अता करे, जिनके वालिदैन बीमार हैं उनके सेहत कामला अता करे। अल्लाह ताला तमाम उम्मते मुस्लिमा की मुसीबतों को दूर करे, जिनके बच्चे राह से भटक गए हैं अल्लाह ताला उनको सीधी राह दिखा दे। या अल्लाह, औरत होना एक बहुत मुश्किल स्टेटस है, लेकिन बहुत अजीम स्टेटस है जो आपने हमें दे दिया है। हमें तौफीक दीजिएगा कि हम बेहतरीन तरीके से जिंदगी अपनी गुजार सकें, आपके अहकाम के मुताबिक अपनी शर्मो हया की हिफाजत कर सकें, बेहतरीन तरीके से आपको याद कर सकें, अपनी नस्लों की बेहतरीन तरीके से तरबियत कर सकें और अपनी माओं की तरह हो जाएं। अल्लाह सुबहान ताला फ़िलिस्तीन में हमारे प्यारे बहन भाई उम्मते मुस्लिमा के बच्चे, उम्मते मुस्लिमा की बेटियां, उम्मते मुस्लिमा के भाई जो इतने तकलीफ में कर में अल्लाह उनकी बेहतरीन मदद फरमाना। या अल्लाह, जितने लोगों ने दुआओं के लिए कहा है उन सबकी जायज़ ख्वाहिशात पूरी फरमाना। या अल्लाह, पढ़ाने में जो गलती हो गई उसे माफ़ फरमाना, उसमें मेरी पकड़ना फरमाना। या अल्लाह, मेरे इल्म को मेरे अमल में ढाल देना। या अल्लाह, मेरा खात्मा बिलखैर करना, हम सब का खात्मा बिलखैर करना। या अल्लाह, हम सब खवातीन हैं, हम सब पर्दे का ख्याल करती हैं। या अल्लाह, हमें इज्जत की बापर्दा मौत अता फरमाना। या अल्लाह, हमें इज्जत की बापर्दा मौत अता फरमाना और हमें उस वक्त अपने पास बुला लेना जब तुम हमसे राज़ी होगा। आमीन सुमामीन। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक।
अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।